गाइस मेरे पिछली वीडियो में ये कमेंट आया था, जो 65,000 बजट में पीसी ले गया वो पीसी लेके आया हूँ, उससे नीचे ही लेके आया हूँ, जो कि मैं बताने जा रहा हूँ। 14400F14 जनरेशन इंटेल की तरफ से प्रोसेसर है और ग्राफिक्स कार्ड की जो बात करते हैं 4060 8GB आसूस का ग्राफिक्स कार्ड है। इसमें क्या क्या कंपोनेंट्स हमने यूज किया और क्या प्राइस होने वाला, 62,900 प्राइस होने वाला है और क्या कंपोनेंट हमने इसमें यूज किया। i5 14400F प्रोसेसर यूज किया। इसके अंदर गीगाबाइट का मदरबोर्ड V760 गेमिंग एक्स वाईफाई मदरबोर्ड है। ग्राफिक्स कार्ड की बात करते हैं 4060 8GB एसोस का कार्ड है और साथ में रैम 16GB 6000 mAh की रैम है और पावर सप्लाई कूलर मास्टर का 650 वाट पावर सप्लाई है। इसके अंदर में SSD की जो बात करते हैं 1TB Gen 4 SSD XPG की तरफ से आने वाला और साथ में कैबिनेट 4 पंखे वाला लाइट से खूब चमचमाती। इस टाइप का यदि आपको पीसी चाहिए तो अपना इन्वेस्ट करें और लेके जाओ और लाइक शेयर जरूर करना।